हेलो फ्रेंड्स, स्कूल मास्टर चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए बहुत ही विविध 20 क्वेश्चनों का सीरीज, जो कि सभी एग्जामों के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर दोस्तों। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, नीति आयोग के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी कि सीईओ कौन है? फिर से सुन लेते हैं, नीति आयोग के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ कौन है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अभिकांत दास। अभिकांत दास नीति आयोग के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, जिसे सीईओ कहा जाता है, सीईओ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, 2 जून 2019 में किस भारतीय को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी की मेंबरशिप दी गई? 2 जून 2019 में किस भारतीय को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी की मेंबरशिप दी गई? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा नरेंद्र बात्रा। नरेंद्र बात्रा को 2019 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी की मेंबरशिप दी गई। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वायसराय की संधि पर हस्ताक्षर के साथ पहले विश्व युद्ध का अंत कब हुआ? वायसराय की संधि पर हस्ताक्षर के साथ पहले विश्व युद्ध का अंत कब हुआ? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा 28 जून 1919 ईस्वी को। 28 जून 1919 ईस्वी को वायसराय की संधि पर हस्ताक्षर के साथ पहले विश्व युद्ध का अंत हुआ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ट्रू कलर्स किस ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर की आत्मकथा है? ट्रू कलर्स किस ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर की आत्मकथा है? यानी कि ये ट्रू कलर्स कौन सा ऑस्ट्रेलिया क्रिकेटर ने अपनी बायोग्राफी में लिखा है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा एडम गिलक्रिस्ट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य से निकलता है? भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य से निकलता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, जो कि ईस्ट में पड़ता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर दोस्तों। पोंगल किस भारतीय राज्य की एक प्रमुख त्योहार है? पोंगल किस भारतीय राज्य की एक प्रमुख त्योहार है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा तमिलनाडु का एक प्रमुख त्योहार पोंगल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1939 में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस पार्टी की स्थापना की थी? 1939 में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस पार्टी की स्थापना की थी? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी की। फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी की स्थापना सुभाष चंद्र बोस द्वारा की गई थी, जब 1939 में उसने कांग्रेस छोड़ दिया था तब। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में पहली बार ब्लैक बजट कब पेश किया गया? भारत में पहली बार ब्लैक बजट कब पेश किया गया? दोस्तों ईस्वी है 1973-74 में पहली बार ब्लैक बजट पेश किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दिल्ली को भारत की राजधानी कब बनाया गया? दिल्ली को भारत की राजधानी कब बनाया गया? दिल्ली को भारत की राजधानी कब बनाया गया? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा 1911 ईस्वी में दिल्ली को भारत की राजधानी बनाया गया। 1911 ईस्वी में दिल्ली को भारत की राजधानी बनाया गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किसके वेतन पे कोई आयकर नहीं लगता है? भारत में किसके वेतन पे कोई आयकर नहीं लगता है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति के वेतन पे कोई आयकर नहीं लगता है। अब रसायन शास्त्र से जुड़ा हुआ कुछ प्रश्न देखते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है दोस्तों, ताम्र एवं टीन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? यानी कि तांबा और टीन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा कांसा। ऑप्शन नंबर सी, कांसा कहते हैं। सेकंड क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा अधातु कमरे के तापमान पर द्रव होता है? कौन सा अधातु कमरे के तापमान पर द्रव होता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ब्रोमीन कमरे के तापमान पे द्रव होता है। ब्रोमीन कमरे के तापमान पे द्रव होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सीसा और टीन की मिश्र धातु को कहते हैं। सीसा और टीन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सोल्डर में सीसा और टीन का मिश्रण होता है। चलते हैं चौथा क्वेश्चन की ओर दोस्तों। चौथा क्वेश्चन है दोस्तों, कार्बन का कौन सा अपरूप अधिक कठोर होता है? कार्बन का कौन सा अपरूप अधिक कठोर होता है? तो कार्बन का दोस्तों होता है दो अपरूप, हीरा और ग्रेफाइड दो अपरूप होता है, जिसमें हीरा सबसे ज्यादा कठोर होता है।
तो ऑप्शन नंबर बी। फिफ्थ क्वेश्चन है दोस्तों, कॉपर को वायु में जलाने पर कौन सा यौगिक बनता है? यदि कॉपर को वायु में जलाएंगे तो कौन सा यौगिक प्राप्त होगा? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा कॉपर ऑक्साइड। कॉपर ऑक्साइड प्राप्त होगा, क्योंकि हवा में जलाएंगे तो ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके कॉपर ऑक्साइड देगा। तो चलते हैं 6 नंबर क्वेश्चन है, सिलिका क्या है? सिलिका क्या है? सिलिका क्या है दोस्तों? सिलिका धातु है, उपधातु या इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा उपधातु। सिलिका उपधातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 7 नंबर क्वेश्चन, धातुओं को पीटकर पत्थर बनाना आसान है, ये धातु किस गुणधर्म को बतलाता है? यानी धातु को पीट करके पत्थर बनाना धातु का कौन सा गुण है? कठोरता है, आघातवर्धीयता है, चालकता है या सक्रियता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आघातवर्धन्य। जबकि धातु को हम पीट के उसे पतला बनाते हैं या पत्थर बनाते हैं तो उसका आघातवर्धीयत गुण ही होता है। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अगर किसी मिश्र धातु में एक धातु पारद है तो इसे क्या कहते हैं? अगर किसी मिश्रण में एक धातु पारद है तो इसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों अमलगम किसी मिश्रण में यदि पारद धातु को मिलाया जाता है तो वो अमलगम कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों ये थे बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो दोस्तों इस चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं। और दोस्तों इसी तरह के और भी क्वेश्चन मैं लेके आऊँगा नेक्स्ट वीडियो में। यदि अभी तक आप कंप्यूटर के बेस्ट क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो प्लीज़ जाइए पिछले वाला वीडियो को देखिए, उसमें कंप्यूटर के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा, उसमें और कंप्यूटर के बहुत सारी क्वेश्चन होगा। तो दोस्तों प्लीज़ स्कूल मास्टर चैनल को आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद।